खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, देश सेवा करने वाला पहला टीवी न्यूज शो मातृभूमि लेकर हाजिर हूं मैं शोभना यादव। आज हम मातृभूमि में देश के 4.5 करोड़ लोगों की तकलीफ की बात करेंगे। आज उनकी बात करेंगे जो देश के कोने कोने से अपने घर, अपने माँ बाप से दूर अच्छी जिंदगी की तलाश में दिल्ली एनसीआर में रह रहे हैं। लेकिन अच्छी जिंदगी की तलाश में आए इन लोगों का दम घुटने लगा है। दिल्ली एनसीआर की आबो हवा इतनी जहरीली हो गई है कि हर सांस लेना भारी पड़ रहा है। दिल्ली पूछ रही है कि मैं तो ऐसी नहीं थी, मेरा ये हाल किसने कर दिया? और जब मैं जहरीली हो रही थी तो जिनके पास जिम्मेदारी थी वो हाथ पर हाथ धरे क्यों बैठे रहे? अरे, मैं दिल्ली हूँ, देश की राजधानी। आप पहचान नहीं पा रहे हैं ना मुझे? धुएं की मोटी चादर ने मुझे ढक लिया है। मैं इसे चाहकर भी हटा नहीं पा रही। मैं इस वक्त केंद्रीय दिल्ली में संसद भवन के पास विजय चौक पर स्थित हूं। कुछ मीटर दूरी पर मेरे बाईं तरफ संसद भवन है और धुंध की चादर है, स्पष्ट नजर कुछ नहीं आ रहा। मैं अपने कैमरा पर्सन अरविंद जी से कहूंगा नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक भी दिखाएं पैन करके। ये भी धुंध की चादर में लिपटी हुई है। मुझे ये देखकर बहुत तकलीफ हो रही है कि छोटे छोटे बच्चे मेरे आंगन में मास्क लगाकर घूम रहे हैं। ये क्या हो गया है? मैं ऐसी तो नहीं थी। मैं तो खुशियां बांटती थी। देश के कोने कोने से लोग दिल्ली आने का सपना देखते थे। लेकिन आज मैं इतनी बीमार हो गई हूँ कि मैं लोगों का ही दम घोटने लगी हूँ। सांस लेने में भी दिक्कत हो रही है और हमें आंखों में बहुत जलन होती है। आंखों में जलन हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है। आंखों में जलन और इधर आज बहुत ज्यादा पॉल्यूशन लग रहा है। गले में खारिश हो रही है, खांसी, जुकाम, गले में खराश बहुत ज्यादा हो रहा। मुझे दिल्ली दिल वालों की कहा जाता था, लेकिन आज हालात ये हैं कि मेरी हवा लोगों के दिल पर ही अटैक करने लगी है। Sunday brought us the worst pollution of the season. So far we have read on the cigarette packets, smoking is injurious to health, smoking causes cancer. Now we need to change it. Breathing is injurious to health, breathing may cause cancer. जो लोग अपना शहर छोड़कर खुशी खुशी मेरे पास आए थे, आज वो अपने फैसले पर पछताने लगे हैं। कुछ एक बहुत भारी भारी सा सांस लेते टाइम फील होता है। ऐसा लगता है कि कुछ डिफरेंट ही है यहाँ का माहौल। जिस जगह से हम लोग आए हैं वहाँ पे बहुत अच्छी हवा रहती है, यहाँ पे तो हवा भी नहीं है एक अच्छी। कहाँ से आते हैं आप? मैं जबलपुर से हूँ, मध्य प्रदेश। आज मैं इतनी बदनाम हो गई हूँ कि दूसरे शहरों से लोग मेरे पास आना नहीं चाहते। जो वर्तमान की स्थिति है उसको देखते हुए मैं बिल्कुल दिल्ली नहीं जा पाऊंगा। अभी के हालात को देखते हुए तो मुझे नहीं लगता कि दिल्ली में अब जो कोई भी जाने वाला है या रहने का मन मना रहा हो दिल्ली, वो जाना चाहेगा। पहले कभी सोचा था कि नौकरी करूंगा मैं वहाँ पर, लेकिन दिन ब दिन वहाँ की प्रदूषण, वहाँ पे जो पॉल्यूशन है उसकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ती ही जा रही है। और अभी तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें चल रही है वहाँ पे, तो अब तो मैं जाना नहीं चाहूँगा। अगर आपको दिल्ली जाना हो तो जाएंगे? बिल्कुल नहीं। क्यों नहीं जाएंगे? वहाँ इतने प्रदूषण में रहना है, उससे अच्छा मुंबई में इतना अच्छा एटमॉस्फेयर है। हाँ, गर्मी है बट इतना प्रदूषण तो नहीं है। अगर आपको जाना हो हाल फिलहाल में तो दिल्ली जाना प्रेफर करेंगे? नहीं। वजह? प्रदूषण। मैं डेफिनेटली अहमदाबाद में रहना ही पसंद करूंगा क्योंकि यहाँ का जो पॉल्यूशन लेवल है वो नॉर्मल है। नहीं, बिल्कुल नहीं। हाँ, इस परिस्थिति में तो बिल्कुल दिल्ली जा ही नहीं सकते हम। बिल्कुल नहीं, मैं सोच भी नहीं सकता दिल्ली जाने की अभी तो। मैं बीमार हूँ और मेरे साथ पूरा एनसीआर, नोएडा, गाजियाबाद, गुड़गांव, फरीदाबाद कहीं भी हवा सांस लेने लायक नहीं है। इस वक्त हम दिल्ली के सबसे प्रदूषित जगहों में से एक आनंद विहार पर मौजूद हैं और यहाँ के AQI यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स पर आप फिलहाल नजर डालिए।
तो 935 शो कर रहा है एयर क्वालिटी इंडेक्स आनंद विहार का। और प्राइमरी पोल्यूटेंट्स PM10 देखिए वो 1000 के पार हो चुका है और PM2.5 800 के ऊपर पहुंच चुका है। AQI यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स जो हवा की गुणवत्ता बताता है। अगर AQI 400 से ज्यादा है तो इसका शरीर के हर अंग पर असर पड़ता है। हार्ट अटैक से लेकर स्किन की भयानक बीमारियों के लिए जिम्मेदार होता है इस तरह का खतरनाक प्रदूषण। मैं बच्चों को मास्क लगाए देखकर चिंता में हूँ, क्योंकि बच्चे के दिमाग में अगर प्रदूषण की वजह से ऑक्सीजन कम पहुँची तो उसका दिमाग हमेशा के लिए प्रभावित हो सकता है। देश की राजधानी होने का तमगा लेकर मैं क्या करूँगी अगर बच्चे यहाँ खेल भी न सकें, जी भरकर दौड़ भी न सकें। प्रदूषण का सबसे ज्यादा असर बच्चों के फेफड़ों पर पड़ता है। मुझे चिंता उन गर्भवती महिलाओं की है जिनके कोख में पल रहे बच्चों पर ये प्रदूषण असर डालेगा। मैं परेशान उन बुजुर्गों के लिए हूँ जिन्हें पहले से ही सांस की तकलीफ है। पार्क में जो लोगों की संख्या है वो कम हो गई है और आज तो बहुत कम है। ऐसे आते हैं, आज मुझे भी विलम्ब हो रहा है, असुविधा प्रस्तुत महसूस होता है, क्योंकि जब वॉकिंग नहीं करते हैं तो शुगर लेवल बढ़ जाता है। दिवाली के बाद से दिल्ली NCR की हवा का यही हाल है। आंख जलाती है, सांस भारी लगती है, सीने में मानो कुछ चुभता है। पिछले 3 साल में सबसे ज्यादा प्रदूषण झेल रहा है दिल्ली NCR। सबसे पहले तो यही है कि अगर मास्क ना लगाए तो कफ स्टार्ट हो जाता है जी। तो धसके में रहेंगे, आप ठीक रहेंगे। दूसरी बात, सांस में आपको छोटे छोटे माइनर से स्पॉट्स है ना जी। सांस लेने में आपको प्रॉब्लम हो रही है और आंखों की आप देख सकते हैं एलर्जी इतने की अगर हम ज्यादा देर अगर मैं आधा घंटा भी रह जाऊँ आंखों में पानी आना शुरू हो जाता है। देखिए CISF के जवान मास्क लगाकर ड्यूटी कर रहे हैं। क्या अब मास्क ही मेरी पहचान बन गया है? मास्क इसीलिए क्योंकि आज सुबह 9 बजे दिल्ली की लोधी रोड पर जो लोग बिना मास्क मौजूद थे वो 22 सिगरेट का धुआं अपने अंदर ले रहे थे। आनंद विहार पर मौजूद लोग 33 सिगरेटों के बराबर धुआं पी रहे थे और गाजियाबाद की हालत ये थी कि सुबह 9 बजे जो लोग घर से बाहर थे वो 37 सिगरेट का धुआं एक साथ अपने फेफड़े तक ले जा रहे थे। दिवाली के बाद प्रदूषण की ये तस्वीर लगातार 4 साल से सामने आ रही है। साल 2015 से लेकर लगातार हर साल दिल्ली NCR गैस चेंबर में बदल जाता है। मैं ऐसी दिखने लगी हूँ कि मैं खुद को ही पहचान नहीं पाती, क्योंकि असल में तो मैं बहुत सुंदर दिख रही हूँ। लेकिन मैं पूछती हूँ अपने मुख्यमंत्री से, वो एक्शन तभी क्यों लेते हैं जब मुसीबत सिर पर आकर खड़ी हो जाती है। तो हम लोगों ने तय किया कि हमारे अपने जो सोर्सेज हैं पोल्यूशन के, उसको जितना और कम कर सकते हैं कर लेते हैं। तो दिल्ली में जैसे 30 लाख व्हीकल चलते हैं डेली, 30 लाख गाड़ियां सड़क पे चलती हैं। ऑड इवन करने से 15 लाख गाड़ियां सड़कों से हट जाएंगी तो पोल्यूशन कम होगा। जितना भी कम होगा कम तो होगा। जैसे मैं मास्क भिजवा रहा हूँ, हर बच्चे स्कूल के बच्चे के जरिए उनके घर पे 2-2 मास्क भिजवा रहे हैं। तो हम तो इतना ही कर सकते हैं, भाई पड़ोसी राज्य से धुआं आ गया उसका तो मैं कुछ कर नहीं सकता, उसमें तो केंद्र सरकार को, पंजाब सरकार को, हरियाणा सरकार को करना पड़ेगा। लेकिन मैं आपको मास्क तो दे सकता हूँ, भाई धुआं आए तो पहन लेना, आपकी सेहत ठीक रहेगी। मैं पूछती हूँ अपनी केंद्र सरकार से कि उनके ऊपर भी तो मेरी जिम्मेदारी है, फिर वो पहले से ही ऐसे इंतजाम क्यों नहीं करते कि लोग साफ हवा में सांस ले सके। सवाल है कि हर एजेंसी, CPCB ने जितने आदेश दिए हैं दिल्ली सरकार वो देखे और उसमें से कितने का पालन किया है ये बताए। और वो कह रहे हैं कि और मशीन क्यों नहीं दे रहे, 22 लाख किसान है तो 40,000 मशीन क्यों दे रहे। तो हमने तो 1100 करोड़ दिए, ये 1500 करोड़ रुपए एडवर्टीजमेंट में बेकार करने के बजाय दिल्ली सरकार दिल्ली का प्रदूषण कम होने के लिए 1500 करोड़ किसानों को क्यों नहीं देती। मेरा सवाल दिल्ली सरकार के विरोधियों से भी है, वो अगर मुझे बचाने के लिए कुछ नहीं कर सकते तो बिगाड़ने का काम क्यों कर रहे हैं। आज से दिल्ली में ऑड इवन लागू किया गया है, लेकिन केजरीवाल के विरोधियों ने ये कहकर ऑड इवन का उल्लंघन किया कि इसका कोई असर नहीं होगा। असर होगा या नहीं होगा ये पता चल जाएगा, लेकिन आप मेरी बीमारी पर राजनीति मत करिए। आप सब मिलकर काम क्यों नहीं करते? आप मुझे संकट से निकालने के लिए समाधान क्यों नहीं निकालते?
मेरा निवेदन है कि ये लोगों की सांस का सवाल है। कम से कम इस पर बिना राजनीति किए मुझे इस मुसीबत से निकालिए। ये है एबीपी न्यूज़, आपको रखे आगे।